हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल बिजनेस खोजी में। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे कि आप कैसे शुरू कर सकते हैं टीवी, फ्रिज, एसी, पूरे इलेक्ट्रॉनिक माल का होलसेल का बिजनेस या रिटेल का बिजनेस। जौन सा भी आप बिजनेस करना चाहते हैं उसमें आपको कितना इन्वेस्टमेंट लगेगा, आपको कहाँ से सबसे सस्ता माल लाना है और कितना इसमें प्रॉफिट मार्जिन रहता है। इन बातों को जानने के लिए इस वीडियो को पूरे अंत तक देखते रहिए। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात आती है कि आप इलेक्ट्रॉनिक का होलसेल बिजनेस कैसे शुरू कर सकते हैं। तो इसमें दोस्तों सबसे पहला ऑप्शन है कि आप किसी बड़ी ब्रांड या एजेंसी ले सकते हैं। जौन सी बड़ी कंपनी है उसकी एजेंसी ले सकते हैं। कुछ ऐसे दोस्तों टॉप ब्रांड है जो कि पूरी इंडिया में चलती हैं, जिनके नाम मैं बताऊं जैसे कि आएंगी पैनासोनिक, सैमसंग, एलजी, वोल्टास और ब्लू स्टार। ये जितनी भी कंपनी है दोस्तों जी एसी भी बनाती हैं, फ्रिज भी बनाती हैं और टीवी भी बनाती हैं। अब आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कौन सी चीज़ ले रहे हैं। इनकी सारी चीज़ों की एजेंसी एक ही बार में मिल जाती है। अब दोस्तों आपका दूसरा ऑप्शन है कि आप ओपन मार्केट से डायरेक्ट माल ले सकते हैं। मतलब ऐसे रहता है दोस्तों, अगर आप एजेंसी नहीं लेना चाहते तो आप ओपन मार्केट से माल लें डायरेक्ट ओपन में और बड़े होलसेलर से ले लें जिसने भी एजेंसी ली हुई है और फिर उसे सेल करें। तो इसमें दोस्तों प्रॉफिट मार्जिन ठीक ठाक रहता है, आपको टेंशन भी रहती है आपने एजेंसी ली हुई है इसकी। और आप कहाँ से लेना है ओपन मार्केट में वो आगे मैं वीडियो में बताता हूँ। तो या तो तीसरा ऑप्शन है दोस्तों, आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस शुरू कर सकते हैं। जैसे दोस्तों आप बाहर के देशों में एक्सपोर्ट कर सकते हैं। बाहर के देश की जो अच्छी कंपनियां जो कि अच्छी टॉप पे चल रही हैं उनसे आप इंपोर्ट भी ले सकते हैं। दोस्तों अब बात आती है आप सस्ता कहाँ से खरीदेंगे। तो सस्ता खरीदने के लिए दोस्तों सबसे पहला ऑप्शन है, अगर आप एजेंसी ले रहे हैं या डीलरशिप ले रहे हैं उसमें आपको दोस्तों क्या करना है कि वो तो कंपनी प्रोवाइड करती है आपको, जहाँ से भी लेना है उनकी हल्के आप उनसे संपर्क करके ले सकते हैं। और साथ में दोस्तों ये भी है बहुत से लोगों में मिथ कि एक से ज़्यादा कंपनी ले सकते हैं कि नहीं एजेंसी। तो दोस्तों हाँ बिल्कुल आप ले सकते हैं, एक ही जगह पे अधिक कंपनियों की एजेंसी आप ले सकते हैं, कोई टेंशन नहीं होती है। अब दोस्तों बात आती है ओपन मार्केट। ऐसे कौन सा ओपन मार्केट है जहाँ पे सबसे ज़्यादा अच्छी मिलती है। तो दोस्तों अगर आप दिल्ली के आसपास रहते हैं या कहीं पे भी ले रहते हैं तो आप दिल्ली में से अगर लेंगे तो आपको अच्छा खासा प्रॉफिट होगा, क्योंकि दिल्ली में दोस्तों सबसे ज़्यादा सस्ते में आपको इलेक्ट्रॉनिक मिल जाएगा और कहीं दोस्तों आपको नहीं मिलेगा दिल्ली से सस्ता। दोस्तों बात आती है आप शुरुआत कैसे करें, अपना स्टार्टअप कैसे तैयार करें। दोस्तों सबसे पहले ऑप्शन है कि आप प्रोडक्ट को पहले सेलेक्ट करें कि आपके एरिया में कौन सा प्रोडक्ट चलता है। जैसे दोस्तों आप बात करें कि कहीं कहीं दोस्तों कूलर ज़्यादा चलते हैं कंपैरेटिवली देन एसी के, क्योंकि एसी वहाँ कम चलते हैं और कहीं कहीं दोस्तों एसी ज़्यादा चलते हैं कूलर कम चलते हैं। और आपको देखना पड़ेगा आपके यहाँ कौन सी कंपनी को अच्छा माना जाता है। कंपनी भी आपको चेक सेलेक्ट करने पड़ेगी, ब्रांड जो आपके आसपास चलती है और देखना पड़ेगा कौन सी कंपनी। कहीं कहीं दोस्तों पैनासोनिक ज़्यादा चलती है तो कहीं कहीं दोस्तों एलजी ज़्यादा चलती है। अब आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कौन से एरिया में रह रहे हैं, उस हिसाब से आपको सिलेक्ट करने पड़ेगा। तो ये सिलेक्ट करना जरूर याद रखें। साथ में दोस्तों अब बात आती है रिक्वायरमेंट, आपको रिक्वायरमेंट किन किन चीज़ों की पड़ेगी। तो सबसे पहले दोस्तों आपको तो एक लोकेशन चाहिए जहाँ पे आपकी शॉप होगी। एक शॉप आपको मार्केट में लेनी पड़ेगी कि उसी में आपको दोस्त आप रिटेल का भी कर सकते हैं दोस्तों, साथ में आप होलसेल का भी कर सकते हैं। अब आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कैसा दोनों भी कर सकते हैं, क्योंकि आप रिटेल की आपकी शॉप तो रहेगी उसी में आपने रिटेल में शॉप में लगवा दिया अपना माल और रिटेल में भी जा रहा है और साथ में आप होलसेल में भी दे सकते हैं। अब उसकी आपको दोस्तों साथ में फर्नीचरिंग भी करवाने पड़ेगी और दोस्तों आपके पास होना चाहिए जीएसटी नंबर, जो भी आपकी कंपनी है वो होना चाहिए। अब दोस्तों बात आती है इन्वेस्टमेंट की। दोस्तों इसका जो इन्वेस्टमेंट रहता है वो दोस्तों कम से कम 7 लाख रुपए से शुरू होता है, कम से कम 20 लाख रुपए तक जाता है। अब इसकी अपर लिमिट दोस्तों वैसे 20 लाख रुपए नहीं है, मैंने तो एवरेज बता दी, स्टार्टिंग में आप 20 लाख तक लगा सकते हैं, लेकिन वैसे तो दोस्तों आप इसमें करोड़ों रुपए भी लगा सकते हैं। अब दोस्तों स्टॉक के ऊपर डिपेंड करता है आप कितना माल बेच रहे हैं। शुरुआत में दोस्तों आप 7 लाख रुपए से 20 लाख रुपए तक लगा सकते हैं, कोई टेंशन की बात इसमें नहीं है। दोस्तों अब बात आती है प्रॉफिट की। तो दोस्तों इसका जो प्रॉफिट डिपेंड करता है वो आपके प्रोडक्ट पे और परचेजिंग पे डिपेंड करता है आपकी कौन सी कंपनी है वो कितना प्रोडक्ट करवा रही है, कितना प्रॉफिट मार्जिन दे रही है, आप कौन से एरिया से ला ओपन मार्केट ले रहे हैं कि सादा ले रहे हैं। वैसे इसका अगर एवरेज प्रॉफिट मार्जिन बताएं तो वो रहता है दोस्तों 10% टू 40%। अब दोस्तों आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कैसे बेच रहे हैं। कोई कोई दोस्तों अगर ओपन मार्केट से है तो 40 से 50% भी लोग कमा लेते हैं अगर ओपन मार्केट से बिजनेस करते हैं, वरना कंपनी खुद ही का प्रोवाइड कर लेती है, 20 से 30% देती है, कोई कोई कंपनी 40% भी दे देती है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि हम लोग ऐसे वीडियो लाते रहते हैं। ओके, थैंक यू।